Hello everyone, welcome in my YouTube channel. I am Kancham Panchal and I am going to teach you chapter 5 EVS class 5th. तो हमारे चैप्टर 5 का नाम है आर्किटेक्ट्स ऑफ नेचर। आर्किटेक्ट्स ऑफ नेचर। आर्किटेक्ट्स ऑफ नेचर का मतलब होता है शिल्पकार का प्रकृति। इसका मतलब होता है प्रकृति को बनाने और संवारने वाला। आर्किटेक्ट्स ऑफ नेचर का मतलब होता है प्रकृति को बनाने और संवारने वाला। चलो अब हम स्टोरी, एक छोटी सी स्टोरी है, उसके माध्यम से चैप्टर स्टार्ट करते हैं। राम एंड हिज फादर गो फॉर अ वॉक टू द फील्ड ऑन संडे। मतलब रविवार के दिन राम और उसके पापा खेत की ओर गए। वॉकिंग करते करते खेत की ओर गए। वो टाइम था संडे का। नंबर 2, राम गेट्स एक्साइटेड। अब राम एक्साइटेड हो गया। राम गेट्स एक्साइटेड, राम उत्तेजित हो गया। एंड हियरिंग द चर्पिंग ऑफ बर्ड्स। बर्ड्स मतलब होता है पक्षी, बहुत सारे पक्षियों की चहचहाने की आवाज राम ने सुनी। एंड और आस्क्स क्वेश्चंस अबाउट द होम ऑफ बर्ड्स एंड एनिमल्स। मतलब इसका ये हुआ, राम ने उसके पापा से पूछा कि क्या पापा बर्ड्स और एनिमल्स के भी घर होते हैं। राम ने पापा से पूछा, पापा क्या बर्ड्स और एनिमल्स के घर होते हैं। तो पापा ने आंसर दिया, यस, बर्ड्स एंड एनिमल हैव ऑल्सो होम्स। उनके भी घर होते हैं। अब उनके कौन कौन से घर होते हैं, कौन सा बर्ड क्या बनाता है, तो उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे पॉइंट नंबर 3 से। ओके फ्रेंड्स, पॉइंट नंबर 3 अपना है एनिमल्स बिल्ड देयर हाउसेस। जानवर अपना घर बनाते हैं फ्रॉम मटेरियल्स फाउंड इन नेचर। प्रकृति की मटेरियल्स से एनिमल्स अपना घर बनाते हैं। अब वो घर किस किस से बनता है। ग्रास, ग्रास को कलेक्ट करके बनता है। लीव्स, पत्तियों को कलेक्ट करके बनता है। एंड सॉइल, मिट्टी को कलेक्ट करके बनता है। सॉइल का मतलब होता है मिट्टी भी होता है, और सॉइल का मतलब रेत भी होता है, लेकिन यहां पर मिट्टी होगा। एंड नॉट फ्रॉम ब्रिक्स। ईंटों से जानवर अपना घर नहीं बनाते हैं। वुड, लकड़ी से जानवर अपना घर नहीं बनाते हैं। और सीमेंट, सीमेंट से अपना घर जानवर नहीं बनाते हैं। पॉइंट नंबर 4, दीज हाउसेस आर यूजफुल फॉर देम। जानवरों के लिए ये घर उनके लिए बहुत उपयोगी, महत्वपूर्ण है, उपयोगी है। टू लीव, रहने के लिए। टू लीव का मतलब होता है रहने के लिए। एंड कैच फूड, और खाने को कैच करने के लिए, खाने को पकड़ने के लिए। ठीक है। पॉइंट नंबर 5 है स्पाइडर के बारे में। देखो, मकड़ी जो होता है, स्पाइडर का मतलब होता है मकड़ी। मकड़ी जो है वो अपना घर
मकड़ी जो है वो अपना घर अपने मुंह से रेशम जैसे धागे निकलते हैं। मकड़ी अपना घर कैसे बनाता है? चलो एक काम करते हैं, मैं पहले इंग्लिश में बना देता हूँ। द स्पाइडर weaves its web by taking out silk threads from its mouth. मकड़ी अपने मुंह से रेशम जैसे धागे निकालती है। मकड़ी अपने मुंह से रेशम जैसे धागे निकालती, सिल्क थ्रेड्स, रेशम जैसे धागे इट्स माउथ, उसके मुंह से निकालती है और उनसे अपना जाला बनाती है। उनसे अपना क्या बनाती है? जाला। जैसे कि आपके घर पे कोने में जाले होंगे, जाले, है ना, स्पाइडर, तो वो जो जाले का जो काम है वो है मकड़ी का, स्पाइडर का। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर 6 की ओर। ओके स्टूडेंट्स, तो हम आगे जाते हैं पॉइंट नंबर 6 की ओर। द वेब इज बोथ द स्पाइडर्स होम एंड अ मीन्स ऑफ कैचिंग इंसेक्ट्स। अब ध्यान से सुनना, स्पाइडर अपना घर, स्पाइडर अपना घर क्यों बनाता है? क्योंकि कैचिंग इंसेक्ट्स, कीड़ों को कैच करके खाने के लिए वो अपना घर वेब के डिजाइन में बनाता है। कौन से डिजाइन में बनाता है? वेब के डिजाइन में बनाता है। नंबर 7, स्पाइडर्स मेक न्यू वेब्स फ्रॉम टाइम टू टाइम। स्पाइडर्स जो उसका वेब होता है, जो उसका घर होता है, जो अपने घर पे कोने में जो जाला होता है, वो स्पाइडर टाइम टू टाइम बनाता है। उसको पता है कि उसका घर उसको कब बनाना है। वेब्स कैन बी ऑफ डिफरेंट शेप्स। जो वेब होते हैं वो डिफरेंट शेप्स के होते हैं, अलग अलग आकार के होते हैं, आकृति के होते हैं। लाइक राउंड, या तो फिर राउंड होगा, टनल, या तो फिर टनल इस तरीके से होगा, लाइक, और स्ट्रेंज शेप्स, स्ट्रेंज शेप्स, अजीब अजीब आकृतियों के हो सकते हैं। स्ट्रेंज का मतलब होता है अजीब, शेप्स का मतलब होता है आकृति। अब आपने सुना होगा कोकून। अगर आपने कोकून नहीं सुना है तो मैं आपको बता दूं कोकून के बारे में। कोकून एक रेशम का घर होता है। कोकून एक रेशम का घर होता है और वो जो है वो कैटरपिलर द्वारा बनाया जाता है, लाइक अंडे जैसा कैटरपिलर द्वारा बनाया जाता है। उसको बोलते हैं लार्वा स्टेज। क्या बोलते हैं उसको? लार्वा स्टेज। और कुछ टाइम बाद कोकून जो है वो बटरफ्लाई में बदल जाता है। मतलब कोकून जो है वो बटरफ्लाई बन जाता है। कुछ टाइम बाद, कुछ टाइम बाद एक सुंदर तितली बन जाती है। तो कोकून इज सिल्कन शेल मेड बाय कैटरपिलर। कैटरपिलर द्वारा एक रेशम शेल खोल बनाया जाता है, उसको हम कहते हैं कोकून। लार्वा स्टेज, उसका जो स्टेज होता है वो क्या होता है? लार्वा, लार्वा की अवस्था होती है, स्टेज होती है ऑफ द बटरफ्लाई, बटरफ्लाई की। मैं आपको नेक्स्ट पॉइंट नंबर 9 से स्टार्ट करूंगा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट पॉइंट नंबर 9 है अपना, दिस इज टेम्पोररी शेल। आई हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट कोकून। कोकून के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया है, लेकिन ये जो शेल था वो टेम्पोररी था। मतलब कोकून का जो शेल था वो परमानेंट नहीं था, वो था टेम्पोररी। when larva is matured, when larva is
मैच्योर मतलब लार्वा जो है वो पूरी तरह से मैच्योर हो जाता है, पूरी तरह से यानी कि फूटने लायक हो जाता है, तब इट इज ट्रांसफॉर्म इनटू अ बटरफ्लाई। और वो लार्वा जो है वो बटरफ्लाई में बदल जाता है और वो एक तितली बन जाती है। नेक्स्ट है आपका पॉइंट नंबर 10। बर्ड्स मेक नेस्ट्स। पक्षी अपना घोंसला बनाते हैं बाय कलेक्टिंग। क्या क्या कलेक्ट करके पक्षी अपना घोंसला बनाते हैं? एक तो है ग्रास, एक है लीव्स पत्तियां, एक है स्ट्रॉस भूसा, पेबल्स छोटे छोटे कंकड़ एंड स्टोन्स पत्थर। तो इन इन चीजों से इन इन चीजों से बर्ड्स अपना घोंसला बनाते हैं। अब मैं आपको बात करूं मैच्योर की, मैच्योर में क्या होगा कि वो पूरी तरह विकसित हो जाता है। विकसित होने के बाद वो जो कोकून है वो बदल जाता है ब्यूटीफुल बटरफ्लाई में। नेक्स्ट नंबर 11। सम बर्ड्स कुछ पक्षी लाइक बायाव्यूअर्स बर्ड। बायाव्यूअर्स बर्ड एक बर्ड होता है जो मेक्स हैंगिंग नेस्ट। बाया व्यूअर्स व्यूअर बर्ड होता है जो वो घोंसला ऐसे बनाता है, जो कि लटकता हुआ घोंसला वो बनाता है। जिससे कि मैं आपको बता दूं इस टाइप का लटकता हुआ घोंसला बनाता है वो पक्षी होता है बाया व्यूअर्स। मिक्स हैंगिंग नेस्ट वेवेस, जबकि वुड पेकर मेक्स इट्स नेस्ट बाय मेकिंग होल्स इन ट्री ट्रंक। पहले तो तुमको ट्रंक्स का मतलब बता देता हूं। ट्रंक्स का मतलब होता है पेड़ का तना। ये जो भाग होता है वो होता है पेड़ का तना। तो वुड पेकर जो होता है वो अपना घर एक तना होता है पेड़ का, उस पेड़ में होल करता है, उसकी चोट से इस तरीके से होल करता है। होल करने के बाद वो अपना घर उस तना में उस ट्रंक के अंदर बना देता है। पॉइंट नंबर 12 इसी के बारे में है। आगे हम पॉइंट नंबर 12 सीखेंगे। Yes, students. So I am going to teach you point number 12. सैंड पाइपर एक बर्ड है। सैंड पाइपर मेक्स अ नेस्ट बाय कलेक्टिंग स्मॉल पेबल्स एंड स्टोन्स। सैंड पाइपर एक ऐसा बर्ड है जो पेबल्स छोटे छोटे पत्थर और पत्थरों से वह अपना घर बनाता है। एंड्स चीटियां, एंड्स मेक होल्स। चींटियां अपना घर होल के रूप में बनाते हैं इन द सॉइल मिट्टी में, विच लुक सिंपल फ्रॉम आउटसाइड। बाहर से चींटियों का घर बिल्कुल सिंपल साधारण दिखता है, बट लेकिन दे आर डिवाइडेड इनटू मेनी ब्रांचेस इनसाइड। पर जो होल है, जो मिट्टी है, मिट्टी में जो होल करके वो लोग रखते हैं, अंदर की तरफ जो है वो कई पार्ट्स में डिवाइड होता है। उनका घर कई पार्ट्स में डिवाइड होता है। एंड्स स्टोर देयर फूड्स एंड एग्स इन होल्स। उस होल में जो एंड्स चींटियां है वो अपना खाना और अपने अंडे उसी होल में रखते हैं जहां पर वो अपना घर बनाते हैं। ठीक है। नंबर 15। डिफरेंट काइंड्स ऑफ क्रिएचर्स। क्रिएचर्स का मतलब होता है प्राणी। मेक हाउसेस ऑफ डिफरेंट शेप्स। अलग अलग प्राणी अलग अलग प्रकार के अपना घर बनाते हैं।
ऑल एनिमल्स, सब के सब जानवर, क्रिएचर्स प्राणी, आर नेसेसरी जरूरी फॉर हैप्पी एंड हेल्दी इन्वायरमेंट। देखो, अगर अपना इन्वायरमेंट खुश रखना है, हैप्पी रखना है, स्वस्थ रखना है, अपना पर्यावरण जो है, वातावरण जो है वो स्वस्थ रखने के लिए हमें सब एनिमल्स की जरूरत होती है। अब ऐसा क्यों? चलो, इस टॉपिक के पॉइंट नंबर 16 के बाद मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनाऊंगा। वो स्टोरी मैं यहाँ पे लिखवाऊंगा भी सही। उस स्टोरी के माध्यम से हम समझेंगे कि सबके सब जानवर, सबके सब पक्षी हमारे लिए जरूरी क्यों होते हैं। Okay, students, all the animals and all the birds are very important in our environment. What is the reason behind it? I am going to tell you with story. इस स्टोरी के माध्यम से मैं आपको समझाऊंगा कि हमारे पक्षी, हमारे जानवर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इन द फॉरेस्ट ऑफ निभी विलेज, निभी नाम का एक गांव था। निभी नाम का एक गांव था, वहां पर एक फॉरेस्ट था। क्रोकोडाइल वॉज द लीडर ऑफ ऑल रेप्टाइल्स। मतलब क्रोकोडाइल का मतलब होता है मगरमच्छ। मगरमच्छ उस फॉरेस्ट, उस जंगल का लीडर था। ऑल रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स का मतलब ये होता है ऐसे जानवर जो रेंगने वाले हो, ऐसे जानवर जो रेंगने वाले हो, जैसे कि स्नेक्स, सांप, जैसे कि लिजर्ड्स, छिपकलियां, है ना। तो इसको हम कहते हैं रेप्टाइल्स। अब क्या किया है वो देखो, क्रोकोडाइल ऑर्डर्ड टर्टल्स, टर्टल्स का मतलब होता कछुए, स्नेक्स, सांप, बहुत सारे सांप, लिजर्ड्स, बहुत सारी छिपकलियां, टू लीव द फॉरेस्ट। और क्रोकोडाइल ने किस किस को कहा जंगल छोड़ने के लिए? एक तो टर्टल को कहा, एक स्नेक्स को कहा और एक लिजर्ड्स को कहा। द डिपार्चर ऑफ द टर्टल्स, मतलब टर्टल्स उस जंगल में से निकल गया। टर्टल्स उस जंगल में नहीं था। टर्टल्स का मतलब कछुए, कछुए उस जंगल में नहीं थे, तो उससे क्या असर पड़ा हो जाता? स्प्रेड द फाउल स्मेल, इतनी गंदी बदबू आने लगी उस जंगल में। विदाउट स्नेक्स, सांपों के बिना उस जंगल में रेट इंक्रीजेस, जो चूहों की संख्या थी वो बढ़ गई। एंड इंसेक्ट्स इंक्रीज्ड, कीड़ों की संख्या भी उस जंगल में बढ़ गई। इन द एब्सेंस ऑफ लिजर्ड्स, मतलब छिपकलियों के बिना, छिपकलियों के बिना क्या ये इंसेक्ट्स इंक्रीज होंगे? यस, क्योंकि लिजर्ड्स ईट, लिजर्ड्स ईट इंसेक्ट्स। जो छिपकलियां है वो कीड़ों को खाते हैं, तो छिपकलियां निकल गई तो कीड़ों की संख्या बढ़ गई। अगर छिपकलियां होती तो कीड़ों की संख्या नहीं होती। डर्ट एंड डिजीजेस, अब इतनी गंदी बदबू आ रही थी वहां पे, इतनी धूल थी, इतनी गंदगी थी। डिजीजेस, अब इतनी मतलब बीमारियां भी बढ़ गई। स्प्रेड का मतलब फैल गई, क्या फैल गई? बीमारी। इन द फॉरेस्ट, फॉरेस्ट में, विच मेड क्रोकोडाइल रियलाइज हिज मिस्टेक्स, मतलब मगरमच्छ को रियलाइज हुआ, महसूस हुआ कि उसने क्या कर दी, गलतियां कर दी। मतलब इसका ये होता है कि इस दुनिया में कोई छोटा बड़ा नहीं होता, है ना, और सबके सब हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अगर स्नेक्स, अगर स्नेक्स उस जंगल में होता तो चूहों की संख्या नहीं बढ़ती।
अगर लिजार्ड्स छिपकलियां उस जंगल में होती तो कीड़ों की संख्या नहीं बढ़ती, है ना। तो इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि ऑल द एनिमल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट इन आवर इन्वायरमेंट। हमारे पर्यावरण के लिए सभी जानवर महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट आपकी क्वेश्चन आंसर है जो कि आपकी बोर्ड की एग्जाम में आएंगे। ओके स्टूडेंट्स, ये है आपके क्वेश्चन आंसर्स। फर्स्ट क्वेश्चन जो है, फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन जो है, ये दो क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपकी एग्जाम में जरूर आएगा। ये दो क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपकी एग्जाम में जरूर आएगा। नंबर वन, हाउ डज अ स्पाइडर मेक अ वेब? स्पाइडर अपना वेब, अपना घर कैसे बनाता है? स्पाइडर अपना घर कैसे बनाता है? अ स्पाइडर मेक्स अ वेब विथ सिल्क फ्रॉम इट्स बॉडी। स्पाइडर के बॉडी से एक रेशम जैसी एक धागे आते हैं, उन धागों से वो अपना घर बनाता है। It makes threads and joins them to form a net. नेट जैसा वो अपने बॉडी से जो रेशम निकलता है, जो धागे निकलते हैं, उन धागों की मदद से वो धागे ज्वाइन करता है और ज्वाइन करने के बाद वो एक नेट के फॉर्म में अपना घर बनाता है। इट यूजेस द वेब टू कैच इंसेक्ट्स। इंसेक्ट्स को पकड़ने के लिए ये अपना वेब, अपना घर बनाता है। आई होप आपको ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट समझ में आ गया होगा। नंबर टू, हाउ डू बर्ड्स मेक नेस्ट्स? पक्षी अपना घोंसला कैसे बनाते हैं? हाउ डू बर्ड्स मेक नेस्ट? मतलब बहुत सारे पक्षी अपने बहुत सारे घोंसले कैसे बनाते हैं, एंड हाउ इट इज हेल्पफुल इन देयर लाइफ। वो जो घर है वो उनकी लाइफ में उनको कैसे मदद करते हैं। सबसे पहले, बर्ड्स मेक नेस्ट्स विथ ट्विग्स। ट्विग्स की मदद से, पतली पतली डालियां होती है। ट्विग्स का मतलब होता है पतली पतली डालियां। उन पतली पतली डालियों की मदद से बर्ड्स अपना नेस्ट बनाते हैं। घास की मदद से नेस्ट बनाते हैं, एंड लीव्स, पत्तियों की मदद से अपना नेस्ट बनाते हैं। दे बिल्ड, दे मतलब यहां पर होगा, दे का मतलब यहां पर होगा बर्ड्स। कौन होगा? बर्ड्स। दे बिल्ड नेस्ट्स, वे अपना घोंसला बनाते हैं ऑन ट्रीज विथ देयर बिक्स। उनकी चोंच की मदद से वो पेड़ पर अपना घोंसला बनाते हैं। द नेस्ट कीप देयर एग्स। जो उनका घोंसला है, बर्ड का घोंसला है, वो उनके एग को रखता है, एंड बेबी सेफ, उनके जो बच्चे हैं उनको वो सेफ रखता है। तो आई होप आपको ये दो क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो आपके एग्जाम में आ सकता है। ओके स्टूडेंट्स, तो हम क्वेश्चन थर्ड की ओर जाते हैं। देखिए, क्वेश्चन थर्ड आपको बोला है, हाउ डज अ वुड पैकर बिल्ड इट्स नेस्ट? मैंने ये चीजें आपको पहले ही पढ़ा दी है, पर फिर भी यहाँ पर रिवीजन करवा रहा हूँ। वुड पैकर अपना नेस्ट, घोंसला या अपना घर कैसे बनाता है? अ वुड पैकर मेक्स अ होल इन अ ट्री। देखो, वुड पैकर जो है, ये ट्री है, ये पेड़ है, और पेड़ के वहां पे, मतलब पेड़ का एक ट्रंक है, ट्रंक के ऊपर वो अपना होल बनाता है, होल करता है, उसकी चोंच से टक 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 ऐसा करके होल करता है, और उस होल में वो उसका घर बनाता है। विथ इट्स बीक, उसकी चोंच से
पेड़ का जो तना है वहां पर वो एक होल बनाता है, उस होल की मदद से वो उसका घर उसके अंदर होता है। इट मेक्स द होल डीप फॉर इट्स नेस्ट। मतलब वो जो होल है वो बिल्कुल थोड़ा डीप गहरा उस होल के अंदर जो गहरा, उस होल के अंदर डीप डीप मतलब गहरा, गहरे में वो उसका घर बनाता है। द होल प्रोटेक्ट्स इट एंड इट्स बेबीज। और वो जो होल है वो उसको प्रोटेक्ट करता है, उसकी रक्षा करता है, और उसके बेबीज उसके बच्चों की भी रक्षा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4, राइट अबाउट द नेचुरल शेल्टर्स फाउंड अराउंड योर स्कूल और होम। आपके घर के आसपास या आपके विद्यालय के आसपास ऐसा शेल्टर, शेल्टर का मतलब होता है पनाह, नेचुरल का मतलब होता है प्राकृतिक, प्राकृतिक पनाह, प्राकृतिक पनाह जो है, आश्रय जो है, वो आपके घर के आसपास, आपकी स्कूल के आसपास आपने देखा होगा, फाउंड किया होगा, तो वो आपको लिखना है। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं, अराउंड माई होम आपको लिखना है। अराउंड माई होम एंड स्कूल वी सी मैनी ट्रीज। हमारे घर के आसपास, हमारे स्कूल के आसपास हम बहुत सारे पेड़ों को देखते हैं। बर्ड्स लीव ऑन ट्रीज। जो पक्षी है वो ट्रीज पेड़ों पे रहते हैं। एंड एनिमल्स लीव इन होल्स। और जो एनिमल्स है वो होल्स में रहते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं, टाइगर, टाइगर लीव्स इन अ केव, है ना, वो गुफा में, तो गुफा भी एक क्या है, होल है। अब मैं आपसे इजाजत मांगना चाहता हूं कि अब थैंक यू, थैंक यू ऑल ऑफ यू, जय श्री राम, थैंक यू।